दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि जिस राम मंदिर का निर्माण अयोध्या में 1800 करोड़ रुपए की लागत से कराया जा रहा है, वहां अगर भूकंप आ जाए तो क्या होगा? चलिए बताते हैं। राम मंदिर का मॉडल बनाने वाला सोनपुरा परिवार है और उसी सोनपुरा परिवार के आशीष सोनपुरा बताते हैं कि राम मंदिर का निर्माण भारत की प्राचीन और वैज्ञानिक पद्धति से किया जा रहा है, जिससे राम मंदिर आने वाले 2500 सालों तक हिल नहीं सकता, चाहे कितना भी बड़ा भूकंप आ जाए। आईआईटी रुड़की और आईआईटी चेन्नई के वैज्ञानिक केवल इसी रिसर्च पर काम कर रहे हैं। दोस्तों, हम आपको बता दें कि भगवान राम का पूरा मंदिर पत्थरों से बनाया जाएगा। इसमें सीमेंट, लोहा आदि पदार्थों का प्रयोग लगभग शून्य होगा। इस पूरी बिल्डिंग स्ट्रक्चर में भारत की पुरानी सभ्यता और आधुनिक विज्ञान का मिश्रण दिखाई देगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट कर जरूर बताइएगा। धन्यवाद।